कुत्ते में जो बीमारी होती है रैबीज, आज भी उसकी दवा नहीं है। अगर रैबीज हो गया तो टेंशन फ्री, अब आपको मरना है और बहुत बुरी मौत मरेंगे। इसलिए जैसे कुत्ता काटे रैबीज का इंजेक्शन लगा लीजिए। सड़क छाप कुत्ता एगो को खिला रहे थे तो पकड़ लिया, हमको दिखा नहीं कि ब्लड आया है कि नहीं आया, लेकिन फिर भी सड़क छाप कुत्ता था, हम इंजेक्शन लगा लिए। उससे 5-7 को इंजेक्शन लगता है, क्या दिक्कत है? आपको 5-7 इंजेक्शन ही लगवाना पड़े। और लेकिन रैबीज हो गया तो कोई इलाज नहीं है, यहाँ पे एकदम कुत्ता की तरह एक्टिविटी करने लगेंगे। क्योंकि रैबीज वायरस सीधे कहाँ चढ़ जाता है? दिमाग पे। आदमी कुत्ता की तरह भौंकने लगता है, लात टपकाने लगेगा, चलेगा ऐसे ही यहाँ पे और धीरे धीरे करके मरेगा वहां। उसका कोई इलाज नहीं है, केवल और केवल वैक्सीन है।